सब्सक्राइब करें मेरे यूट्यूब चैनल सर्विसिंग को और प्रेस करें बेल आइकन पर सारे लेटेस्ट यूजफुल अपडेट सबसे पहले जानने के लिए, और ये बिल्कुल फ्री है। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल सर्विसिंग। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपसे बात करने जा रही हूँ सर्दियों में होने वाले खांसी और जुकाम के बारे में। सर्दी के खुश्क मौसम में सर्दी, जुकाम, गले की खराश और खांसी जैसी परेशानियां बहुत आम हो जाती है, लेकिन इसके लिए अगर आप दवाओं की बजाय घरेलू उपायों को अपनाएंगे तो बार बार इस समस्याओं का शिकार भी नहीं होना पड़ेगा। तो आइए जानते हैं ये उपाय कौन से हैं। इसमें सबसे पहले आती है तुलसी और अदरक की चाय। अगर सर्दियों में आप बहुत जल्दी सर्दी खांसी के शिकार हो जाते हैं तो तुलसी, अदरक, दालचीनी व पुदीने की चाय बनाकर पिए। इससे कफ तो दूर होएगा, साथ में गले की खराश भी दूर होएगी। उसके बाद आता है हल्दी। हल्दी को गर्म दूध के साथ लेने से भी सर्दी जुकाम से राहत मिलती है। इसके साथ गले की खराश भी सही होती है। इसके अलावा आप हल्दी के साथ शहद मिलाकर दिन में 2 बार खाएंगे तो प्रॉब्लम दूर हो जाएगी। फिर आता है नींबू और शहद। खांसी की वजह से नींद खराब हो जाती है तो 2 टेबलस्पून नींबू के साथ 1 टेबलस्पून शहद और चुटकी भर काली मिर्च मिलाकर खाएं। पुरानी से पुरानी खांसी भी ठीक हो जाएगी। उसके बाद आता है लहसुन यानी कि गार्लिक। 1 कप पानी में 2 कलियां लहसुन और 1 टेबलस्पून और ऑर्गेनिक उबालें और इसमें शहद मिक्स करें और दिन में 2 बार इसे पिए। इससे सर्दी जुकाम खांसी आपकी दूर हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ मेरी ये इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आई होगी। पसंद आने पर इसे लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू फ्रेंड्स।